गाइस आज बहुत तेज बारिश हुआ था और मैदान में बहुत ज्यादा पानी जम गया है, तो मेरे खोपड़ी दिमाग में आया कि एक स्पीड बोट बना के चलाया जाए। इस स्पीड बोट को बस ऐसे ही जुगाड़ से बनाऊंगा। आज घर पे बिजली नहीं है तो इसलिए छत पे ही वीडियो शूट करना पड़ेगा। मुझे पता नहीं कि आज का वीडियो आप लोग पूरा देखोगे या नहीं। अगर देख रहे हो तो प्लीज एक लाइक कर दो। गाइस आप लोग इस बोट को अपने नॉर्मल जो रिमोट कंट्रोल कार के अंदर जो सर्किट होता है ना, उससे भी बना सकते हो, लेकिन मेरे पास ये बड़ा वाला ट्रांसमीटर है तो मैं इससे ही बना रहा हूँ। लगभग ये तैयार हो गया है हमारा प्यारा सा रिमोट कंट्रोल बोट। अभी रुको जरा, जाओ मत। आज का इस वीडियो में आप लोग कमेंट करके बताओ कि मैंने इस वीडियो में कितनी बार गाइस बोला है। जो भी सबसे पहले सही बोलेगा उसके कमेंट को मैं पिन कर दूंगा।